الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اے رب جہاں پنج تن پاک صدقہ اس قوم کا دامن گم جب بھی سے بھر دے, بچوں کو عطا کر لی اصغر کا تبسم, پوروں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر دے, کم سن کو ملے بل بلائے آن محمد, ہر ایک جوان کو علی اکبر کا جگر دے, ماں کو سکھا سانی زہرا کا سلیقہ, بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا اثر دے, جو چادریں زینب کی عزادار ہے مولا, محفوظ رہے ایسی خواتین کے پردے, جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے, جاتی ہے اگر چلی جائے, عباس کے پرچم پہ کبھی آج نہ آئے, جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر, جو مجلس شبی کی قاتل ہو وہ گھر دے, مفلس پہ درو لالو جواہر کی ہو بارش, مقروض کا ہر قرض ادا غیب سے کر دے, غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر, میرے مولا غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر, شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے. یا حسین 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 یا حسین, اجل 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 اجل, یا حسین یا حسین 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 حسین.
اجل اجل یا حسین یا حسین یا حسین اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و حبیب قلوبنا و طبیب نفوسنا ابی القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من يومنا هذا الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا آمنوا باللہ ورسولہ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر میں نے پھر دوبارہ اسی آئے کریمہ کو عنوان کلام قرار دیا ہے جس کو میں نے صبح کی مجلس میں قرات کیا تھا سورہ نساء کی آیت نمبر 136 ہے جس میں خطاب ہے میں معمولاً جب قرآن کی آیت کا ترجمہ کرتا ہوں تو ایک دو گزارشات اپنے سامعین سے کرتا ہوں کہ قرآن اللہ کی ایک ایسی کتاب ہے جو اس کتاب کو اپنے ہاتھ میں لے کر کے اس کی تلاوت کرنے لگتا ہے تو قرآن کی ایک خصوصیت ہے کہ قرآن اپنے قاری سے گفتگو کرتا ہے قرآن اپنے پڑھنے والے سے باتیں کرنے لگتا ہے قرآن واقعاً باتیں کرتا ہے وہ اپنے قریب بلاتا ہے اور قرآن یہ بات سمجھانے کی سعی کرتا ہے کوشش کرتا ہے کہ یہ کتاب یقیناً آخری ہے مگر لقد یسرنا القرآن اللہ نے قرآن کو آسان کیا ہے اگر تم پڑھو گے تم اس کے قریب آؤ گے تو قرآن گفتگو کرتا ہے قرآن باتیں کرتا ہے قرآن سکھاتا ہے قرآن بتاتا ہے قرآن روشنی بنتا ہے قرآن راستہ دکھاتا ہے اور قرآن اہل بیت سے قریب کرتا ہے تو غور کیجیے قرآن اہل بیت سے قریب کرتا بلکہ محبان اہل بیت سے میں تو یہ کہوں گا کہ سمجھیں کہ نبی کریم نے مسلسل نبی کریم نے یہ بات کہی ہے کہ قرآن علی کے ساتھ میں ہے اور علی قرآن کے ساتھ میں ہیں قرآن اہل بیت کے ساتھ میں ہیں اہل بیت قرآن کے ساتھ میں ہیں آج اہل بیت کی فرد جو ہے پردے غیب میں ہے تو ہمیں بھی قرآن کو غلاف میں نہیں رکھنا چاہیے جب کبھی ان کی زیارت کرنی ہو تو قرآن پڑھ کے تلاوت کرنا شروع کر دیں قرآن کی تلاوت کریں یقیناً میں جانتا ہوں چونکہ نہیں کرتے ہیں اچھا شاید نہ لگے عام طور سے مریض کو جو ہے کھانا بھی اچھا نہیں لگتا ہے میں سنیے گا سن لیے کوئی بات ذہن میں رکھیے اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کرنا ہو یہ انہی کے ساتھ میں ہے قرآن کے ساتھ میں ہے بلکہ اگر اس بات کو آپ سمجھیں خدا کی قسم تو آپ محسوس کریں گے اور محظوظ بھی ہوں گے کہ قوم جس نے ہمیشہ جو ہے قرآن کے لیے اپنی طرح نسبت دیا انہی نے کہا قرآن کافی ہے وہی جو ہے حدیث کے مقابلے میں مسلسل قرآن کی قرآن اور قرآن اور قرآن کافی ہے مگر جب انہی نے اپنے کو منسوب کیا تو ان کے مقدر میں قرآن نہیں آیا وہ اہل حدیث بن گئے ورنہ ان کو تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اہل قرآن بنتے بھئی قرآن جب ان کے لیے کافی تھا تو فخر اس بات پہ کرتے کہ ہم اہل قرآن ہیں مگر ان کی تقدیر کیا بنی اہل حدیث کیوں اس لیے کہ نبی پہلے سے کہہ کے گئے تھے کہ قرآن تو اہل بیت کے ساتھ میں ہے
जब कुरान अहले बैत के साथ में है तो दूसरा कौन लेके जाएगा। और हम भी कुरान की तलावत न करें, हमारे पास भी कुरान हो और हम कुरान को ना पढ़ें। कुरान की तलावत इंसान के खुद वजूद में तब्दीली पैदा करती है। मैंने सुबह की मजलिस में बात कही थी कि कुरान से घर मुनव्वर होते हैं, और कोई घर मुनव्वर हो या ना हो, ये खाने दिल तो बहरहाल कुरान की तलावत से मुनव्वर होता भी है, और जिन कानों तक ये आवाज़ जाती है उन घरों को भी वो मुनव्वर कर दिया करता है। लिहाजा तलावत कुरान से दूर नहीं होना चाहिए। छठे इमाम हजरत इमाम जाफर ने सादिक अलैहिस्सलाम इंशाल्लाह रात जो है हमारी और आपकी है, और मैं मामूलन जो अपने कद से बड़ी मजलिस नहीं पढ़ता हूँ, जितना हूँ उतनी ही मजलिस पढ़ता हूँ। आदमी को मेरी मजलिस आमतौर से कद ही से लोग नापते भी हैं, नापना भी चाहिए है। मैं तकरीर ज़्यादा लंबी चौड़ी तो नहीं होती है, लेकिन कभी कभी मौका मिलता है तो थोड़ा सा बयान में, लेकिन वो उसी वक्त तक होता है जब सुनने वालों का ज़ौक बाकी रहे। लेकिन ज़ौक और शौक़ उसी वक्त बाकी होता जब कहने वाला भी इतनी सलाहियत रखता हो कि उसके ज़ौक को अपनी तरफ मुतवज्जह कर सके। सही करूँगा, तवज्जो चाहूँ मेरी बात पर गौर कीजिएगा। छठे इमाम इरशाद फरमाते हैं कि जिन घरों में तिलावत कुरान होती है, तिलावत कुरान होती रहे, तो यकीन कीजिए उस घर में बरकत के फरिश्तों का आना जाना रहता है। तलावत कुरान हो तो उस घर में बरकत के फरिश्तों का आना जाना होता है। मैं ये बातें इसलिए पढ़ रहा हूँ कि हमें शिकवा करना आता है, मगर इलाज कहाँ से मिलेगा उस दर को भी पहचानना चाहिए है। उस दर को भी पहचानो, वो दर जो है किसी भी शिकवे का इलाज बताया है, मालूम होना चाहिए है कि इसका इलाज क्या है। मेरे मौला फरमाते हैं कि तिलावत कुरान होती तो घर में बरकत के फरिश्ते आते हैं, अगर तिलावत कुरान छोड़ दिया जाए तो ये बरकत के फरिश्ते भी ये घर छोड़ देते हैं। शिकवा करना कि बरकत नहीं होती, मौलाना इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मशक्क़त करते हैं, और अल्लाह का फजल है कि मिलता भी है, मेहनत का नतीजा मिलता भी है, मगर रुकता नहीं है। बरकत का मतलब ये नहीं होता है कि ख़जाना लग जाए, बरकत का मतलब होता है कम हो मगर उसी में सुकून मिल जाए, कम है मगर उसी में सुकून मिल जाए, उसे बरकत कहा जाता है। इजाफे का नाम नहीं होता है, मिले हुआ रहे, सुकून रहे, जो चीज़ मिली हुई है उसका इलाज क्या बता रहे मेरे मौला, तिलावत कुरान। तिलावत कुरान घर में इंसान तिलावत कुरान करे, बरकत का नजूल होता रहता है, शिकवे का मौका नहीं मिलेगा। मैं जब ऐसी बातें पढ़ता हूँ तो अपने सामीन से एक बात कहता हूँ, अरे हम जैसा इंसान भी अगर किसी बात पर यकीन दिलाना चाहता है तो कहता है मत पैसे दीजिए, एक मरतबा इस्तेमाल करके तो देख लीजिए, एक मरतबा इस्तेमाल करके देख लीजिए, अगर जो मैं कह रहा हूँ वैसा ना हो मत लीजिएगा, इस्तेमाल तो करके देख लीजिए। हम जैसा इंसान कहे तो आदमी लेके इस्तेमाल करने लगता है। अरे छठे इमाम फरमा रहे हैं, सादिक इमाम कह रहा है कि बरकत का नुजूल होता है तिलावत कुरान से अगर घर में, क्यों क्यों नहीं होगा, इसलिए कि जहां कुरान होगा वहां अहले बैत होंगे। ये हम तिलावत कुरान नहीं कर रहे होते हैं, कसाइद अहले बैत पढ़ रहे होते हैं, उनके कसीदे की तलावत कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं। ये चेहरे चेहरे कुरान नहीं दिखा रहा होता, बल्कि मैं कहूं कि सामित कुरान के आईने में नातिक कुरान का चेहरा दिखाई देता है। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। लिहाजा इंसान मासूम ने फरमाया है कि अगर जो लोग बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, आखिर उन्हें नाम लेके कम ताजिरों को क्या हो गया है कि तिजारत के आने के बाद दो चार आयतों की तिलावत नहीं कर लेते, आने के बाद तिलावत कर लें। आम तौर से तिजारत ही की बुनियाद पर जो है भाई बरकत नहीं हो रही, मेहनत कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, इमाम फरमाया इनको हो क्या गया है,
कि आखिर क्यों नहीं दो चार आयतों की तलावत कर लेते हैं। फरमाया कि अगर कोई शख्स रोज़ाना 10 आयतों की तलावत करने का आदी हो जाए तो क़यामत के दिन जब उसे उठाया जाएगा तो वह ज़ाकिरीन में होगा, गाफिलीन में नहीं होगा। यानी मैं इन लफ्ज़ों को भी यूँ भी कह सकता हूँ कि अगर मेरे इमाम फरमाते हैं कि ज़ाकिरीन में होगा तो सिर्फ इस मिंबर ही से बोलने वाला ज़ाकिर नहीं, क़सीदे अहले बैत पढ़ने वाला ज़ाकिर कहा जाएगा। कि वो तिलावत कुरान नहीं कर रहा, उन्हीं का कसीदा पढ़ रहा है तो ज़ाकिर ही तो कहा जाएगा। 10 आयतें अगर रोज़ाना पढ़ लिया करें तो वो ज़ाकिरीन है, ज़ाकिरीन में उठाया जाएगा, वो क़यामत के दिन जिक्र करने वालों में से उठाया जाएगा। याद करो, गाफिल लोगों में इनका शुमार नहीं होगा। लिहाजा तिलावत कुरान, कुरान हमें मुखातब करके हमसे गुफ्तगू करता है, हमसे गुफ्तगू करता है। फिर एक मरतबा तर्जमा करूँगा इसी आयत का, सुबह मैंने किया था। या अय्युहल्लज़ीन आमनु, मोमिनो, ऐ वो लोगों जो ईमान ला चुके हो, मोमिन हो, ईमान लाओ, ईमान लाओ। हमारे एक बुजुर्ग इसका तर्जुमा किया करते थे, कहते थे मोमिन कौन है? या अली हुब के ईमान, अली तुम्हारी मोहब्बत का नाम ईमान है। मेरी बात पर गौर कर रहे हैं, या अली हुब के ईमान, अली तुम्हारी मोहब्बत का नाम ईमान है। अब अगर कुरान कहीं भी कहे या अय्युहल्लज़ीन आमनू तो इसका मतलब ये कुरान कह रहा है ऐ अली से मोहब्बत करने वालों, ऐ अली से मोहब्बत करने वालों, अली की मोहब्बत ईमान है। और कुरान या अय्युहल्लज़ीन आमनू कह रहा है, गोया कि हमारी मोहब्बत का वास्ता दे, ऐ अली से मोहब्बत करने वालों और अली से मोहब्बत बढ़ाते जाओ, अली से मोहब्बत बढ़ाओ। यानी मैं कहना चाहूंगा जहां कहीं भी कुरान मुखातब करता है तो मुखातब अली वालों ही को करता है। यानी ये कहूं, अभी दोपहर में मौलाना ने पढ़ी थी बात, बड़ी अच्छी बात कही थी कि गोया अगर कुरान मुखातब ही करा, कुछ देना चाहता है, कुछ देना चाहता है तो अली वालों को, अली वालों को। तुम्हें यह करना है, अजमत तो समझना चाहिए है कि हम अली वाले हो गए तो खुदा हमें मुखातब करके कहता है यह भी करो, यह भी करो, यह भी करो। यानी जितने अली वाले होते चले जाते हैं जिम्मेदारियां उतनी ही बढ़ती चली जाती हैं। इसलिए उन जिम्मेदारियों को आठवें इमाम हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम बहुत ही दो जुमलों में जो है जामे करके इमाम फरमाते हैं, इन्नमा शियतु अलीयिन मन सद्दका कौलहु फ़ेलु। अली का शिया तो बस वही होता है जिसके जबान की ताईद उसका अमल कर देता है। अली का शिया बस वही हो सकता है जिसके जबान की ताईद उसका अमल कर दे। यानी जो बोले वही करे, जो करे वही बोले, उसके बोलने में और करने में तादाद नहीं होता है। और इसी चीज की तरफ जो है कुरान भी, कुरान भी जब बातें करता है तो ऐसा कहता है लिमा तकूलून माला तफालून, लिमा तकूलून माला तफालून, वो तुम बोलते ही क्यों हो जो करते नहीं, वो तुम क्यों बोलते हो जो करते नहीं। यानी कुरान हमें समझाना चाहता है दोहरी शख्सियत किसी को पसंद नहीं, दोहरी शख्सियत किसी को पसंद नहीं है कि जाहिर में कुछ हो, बातिन में कुछ हो, सामने कुछ हो, पीठ पीछे कुछ हो, दिन में कुछ हो, रात में कुछ और हो। नहीं, मैदान में भी वही रहेगा, मेहराब में भी वही रहेगा। वो मर्दे मेहमान मेहराब भी है, मर्दे मैदान भी है। अली के चाहने वालों में तजाद नहीं पाया जाता है, जहां होगा वहीं होगा। वो जबान दे सकता है कि राह में, वो जबान तो दे सकता है मगर अपनी बात बदल नहीं सकता, अपनी बात बदल नहीं सकता। अजीजों, इसलिए जब मैं एक बात कह करके गुजारिश करना चाहूंगा,
इसलिए हमें पहचानना चाहिए है। मैं मुसलसली करें पहचानना चाहिए, मैं तीसरी मंजिल पढ़ रहा हूँ, फिर एक बात कह रहा हूँ अजीजों कि पहचाने अपने को। जब तक इंसान अपने को पहचान नहीं, मैं एक बात कह रहा हूँ, इसको गौर कीजिए, अलबत्त थोड़ा सा इरफानी इस्तिलाह है मगर मैं आसान लफ्जों में कहना चाहूँगा कि जब तक आदमी पहचानेगा ना, अल्लाह ने एक फितरत रखी है इंसान के अंदर पहचानना। जब आदमी अपने को पहचानता है तो अगर किसी को अपने से बुलंद पहचाना है तो इंसान की फितरत है तफवीज़ अना, खुद को पहचान करके बुलंद को हवाले कर देना। ये इरफानी इस्तिलाह है, जो गौर कीजिएगा, खुद को पहचान लिया तो जहां अपने को पाया है, अपने से बुलंद को पा लिया तो खुद वो अपनी बका के लिए अपने कतरे वजूद को उस समंदर के हवाले कर देना चाहता है। नहीं, फिर मैं अपनी बात की थोड़ी सी तौजीह करना चाहूंगा कि अगर आसमान से कतरा जमीन पे आए, कहीं भी रेत में गिरेगा, लम्हों में फना हो जाएगा, लेकिन अगर वही कतरा समंदर में गिर जाए तो जब तक समंदर बाकी रहेगा कतरा भी बाकी रहेगा, कतरा भी बाकी रहेगा। रेत में गिर जाएगा खुश्क हो जाएगा, लेकिन समंदर में गिर जाएगा तो बाकी रहेगा। यही है अपने को पहचान के बुलंद को पहचानना। अगर अपने को पहचान लिया तो जिस बुलंद को पहचानेगा, हम फौरन चाहेगा मैं अपने कतरे वजूद को उस बुलंद के हवाले कर दूं, इसलिए कि हवाले नहीं कर रहा हूं बल्कि अपनी बका चाहता हूं। अगर ये बात समझ में आ जाए ना, इसी को तफवीज अना कहता। मैंने अपने को पहचाना, बुलंद को पहचाना, मैं अपनी अना को उसके हवाले करना चाहता हूं, मैं उसी में फना हो जाना चाहता हूं। फना इसलिए हो रहा हूं कि फना होकर बाकी रह जाऊंगा। अगर ये बात समझ में आ जाए ना, तो बड़ी आसानी से बात समझ में आ जाएगी कि दार की तरफ जा रहे हैं मगर हंसते हुए। हाँ, दार पे जा रहे हैं मगर हंसते हुए। इनके हंसने पे ताज्जुब नहीं करना चाहिए, समझना चाहिए। अपने को भी पहचाना, उनको भी पहचान लिया। अपने को पहचाना, उनको पहचान, ये दार पे नहीं जा रहे हैं, बका की मेराज पे जा रहे हैं। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। नहीं, अगर मीसन हाथ पांव कट चुके हैं फिर भी जा रहे हैं दार पे हंसते हुए बोलते हुए, यही बता रहे हैं मैंने अपने को भी पहचाना, उस समंदर को भी जान लिया। अगर ये कतरे वजूद उस समंदर से मिल जाएगा तो मैं फना नहीं होऊंगा, उसकी बका के साथ बाकी रह जाऊंगा। तो आप जहां भी अली का तज़किरा होगा, क्या मीसन भूले जाएंगे? जो अपने को पहचान के बुलंद के हवाले कर दिया करता है वो यकीनी तौर पर बाकी होता है। ये मैं कहता हूं अपने पहचाने और फिर पहचाने कि हम उसके कितने हवाले हुए हैं। जो आदमी कश्ती के हवाले हो जाता है ना, तो उसकी सारी हरकत कश्ती के ताबे हो जाती है। अगर कश्ती हिलेगी तो हिलेगा, अगर कश्ती नहीं हिल रही है तो हिलेगा भी नहीं ना। यानी उसकी सारी हरकत अहले बैत की मिसाल कश्ती जैसी है, ऐसे हवाले हो जाएं कि हमारे तमाम हरकात और सकनात उसके ताबे हो जाएं। दूर से तारीफ करना तो हर एक को आ सकता है, मगर खुद उसमें बैठ करके तारीफ करना। और एक बात कहूंगा और इसको सिर्फ इशारे में कहूंगा, बैन सतूर आपका समझना है, कोई कश्ती में बैठा हुआ हो, दो चार आदमी बैठे हुए हो और बैठ करके कोई अपनी सीट के नीचे वहां सुराख कर रहा हो तो बेचैन सब होते हैं। तवज्जो चाहूंगा, अगर वो अपनी सीट के नीचे सुराख कर रहा हो तो जो अपनी सीट पे बैठा उसका सुकून छिन जाएगा, सुकून छिनेगा। अगर आए उसके पास कहे कि भाई तुम ये क्या कर रहे हो, और वो कहे कि भाई मैं आपसे क्या मतलब, आपकी सीट वो है, ये मेरी सीट, मैं यहां बैठा हूं, जो जिसका किराया मैंने दिया है वहां मैं सुराख कर रहा हूं, मगर जो एतराज कर रहा है, जिसकी रूह निकल रही है, जो परेशान हो रहा है, वो ये जान रहा है कि गलती ये कर रहा है, सुराख अपनी सीट के नीचे कर रहा है, मगर हलाक सब होंगे। अगर इसी कश्ती में सवार कोई गलत कर रहा हो तो ये ना कहिएगा कि वो कर रहा है, वो जाने,
वो कर रहा है वो जाने। अगर सभी एक कश्ती के सवार हैं ना तो एक गलती करता है मगर सब उसके अंजाम को जानते हैं। जानना चाहिए है कि कश्ती डूबेगी तो सब डूब जाएंगे। अगर कश्ती अहले बैत के सवार कोई गलती कर रहा हो तो बोलना सबका फरीजा होता है कि इसको कोई सलवात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अपने को कहे उन्हीं की कश्ती में है और करे वो काम जो उसके मुनासिब ना हो तो छोड़ने की बात नहीं होती। ये गोया कि गैर जिम्मेदारों का, वो उसको उसकी फिक्र नहीं अपनी फिक्र करना चाहिए है कि कहीं हम भी इसके साथ ना हो जाएं, इसी के साथ ना डूब जाएं। कुरान हमसे गुफ्तगू करता है। तवज्जो चाहूंगा ग्रामीण, चूँकि आज बीच में जैसा कि आप मुसलसल ऐलान सुनते रहे हैं इंशाअल्लाह जो है वो बीच में होगा तो मैं किसी वक्त व किसी लम्हे वो काम होगा। मैं जल्दी से दो तीन बातें कहना चाहूँगा जो कह चुका हूँ उसको अपने जहन में रखिएगा। जाने गिरामी कुरान हमसे कहता है या अय्युहल लदीना आमनु, या अय्युहल लदीना आमनु आमनु बिल्लाह, मोमिनो अल्लाह पर ईमान लाओ, अली वालो अली वाले बनो, अली वाले बनो। यानी अपने को हमेशा पहचानना चाहिए है मैं कहाँ तक अली वाला हूँ। मैं यहाँ जब पढ़ता हूँ तो एक बात मेरे जहन में आती है और मैं ये चाहूँगा कि ये भी आप अपने जहन में रखें। हमने अली के दौर में अली के मानने वालों को दर्जात के एतबार से देखा है। गौर कीजिएगा जो बात कह रहा हूँ, हमने अली के दौर में अली के मानने वालों को दर्जात के शक्ल में देखा और आज भी बयान करते हैं। वो ईमान के 8वें दर्जे पर था, वो ईमान के 9वें दर्जे पे था, वो ईमान के 10वें दर्जे पे था। सब अली वाले हैं मगर एक 8 दर्जे पर, एक 9 दर्जे पर, एक 10वें दर्जे पर। मगर मैंने 10वें दर्जे वाले को 8वें दर्जे वाले को मुकसर कहते हुए नहीं देखा। मेरी बात को गौर करिएगा, मैंने 10वें दर्जे वाले को 8वें दर्जे वाले को मुकसर कहते नहीं देखा और ना 8वें दर्जे वाले को 10वें दर्जे वाले को गाली कहते देखा। ये अपनी अपनी पहचान है, तवज्जो चाहूंगा, ये अपनी अपनी पहचान है। अगर पहचान लिया है, दिल मुतमईन है, कोई पीछे नजर आ रहा है तो दुआ करे आगे बढ़ाए, दुआ करे कि वह आगे बढ़ाए, न ये कि उसको बुरा भला कह के और पीछे छोड़े। मैं ये कहना चाहता हूं जो कोई अपना अली वाला अपने को कह के फख्र करता है और वो समझता है कि मैं आगे बढ़ा हूं, मैं उसके दिल को नहीं पढ़ सकता, वो अपने ही को पढ़ता है, अपने ही को पढ़ता है। तो जिन्हें पीछे समझता है ये अली वाले का शियार नहीं हो सकता। मैंने नहीं देखा कि 10वें वाले ने 10वें दर्जे वाले ने पीछे वाले को कासिर मुकसिर कहा हो, पीछे रह गया है, बल्कि दुआ करते हुए देखा है और फख्र करते हुए कि आखिर मेरा जो मौला है इसका भी मौला वही है। कोई पीछे रह जाता है तो रसूल भी इंतजार करते हैं आगे आ जाए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं बातें इसलिए पढ़ रहा हूँ कि मसाइल इस तरह के आते हैं अजीज़ों, उस वक्त आदमी सोचने लगता है क्या करे, ये क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है। भाई आप भी सोचें, माबूद ने आपको अक्ल दी है, आप भी सोचें, आप भी फिक्र करें, आप भी गौर करें। सोचना चाहिए है, फिक्र करना चाहिए है। कुरान हमसे कहता है साहिबान ईमान, ईमान लाओ, ईमान लाओ। कल की सुबह की बात से मरबूत करते हुए कहना चाहूँगा ईमान लाओ, यानी देखो कि तुम्हारा ईमान पूरे वजूद पर कहाँ कहाँ है, खाली जबान पे है या आँखों पर, मेरी सुबह कही हुई बातें या आँखों पे है, या आपका ईमान आखिर किन चीज़ों को मानता है। मैं आमतौर से शहर में मैंने बात पढ़ी, मैं जिस बात अच्छी मुझे खुद कह करके लग जाती है, हकीकत में मैंने उस वक्त भी कहा था और फिर कह रहा हूँ कि जैसे कोई शेर अच्छा लग जाता है, दो मरतबा तीन मरतबा पढ़ लिया जाता है, पढ़ते हैं पढ़वाया जाता है। मैं नहीं कहता हूँ कि आप पढ़वाइए, मुझे पढ़ने का जी आता है कोई बात अच्छी लग जाए। और मासूमीन सलाम की हर बात इतनी अच्छी होती है कि उसकी तकरार करें, इतनी तकरार करें कि जहनों में वैसे निशान पड़ जाए जैसे पत्थर का निशान होता है मिटने ना पाए।
खुदा की कसम जो है वो बातें हैं कि हमेशा याद रखना चाहिए है, सरकारे मौलाए कायनात की बातें। फिर वो जुमला कहना चाहूँगा, जुमला कहूँगा ये भी किसी बुजुर्ग खतीब की बातें मेरी नहीं है, अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। वो कहते थे देखिए ज़रा सा गौर तो करिए, कुरान को मानने वाले बहुत मिल जाएंगे, इमाम को मिलने वाले बहुत को मानने वाले मिल जाएंगे, अल्लाह को मानने वाले मिल जाएंगे, मगर ये देखो जो कुरान को मानता है वो कुरान की भी मानता है या नहीं मानता है, जो इमाम को मानता है वो इमाम की भी मानता है या नहीं मानता है, जो अल्लाह को मानता है वो अल्लाह की भी मानता है या नहीं मानता है। यानी जात का मानना और होता है, जात के साथ साथ बात को भी मानना चाहिए ना, कि उन्हीं ने कहा क्या है, अगर जात अजीम है तो बात भी यकीनन अजीम है, बात भी यकीनन अजीम है। अजीजो मैं एक बात कहना चाहूंगा और इसे कह करके दो तीन बातें जो है उसके जिम्न में गुजारिश करूंगा। एक ये कि एक तो हम कुरान की मुसलसल ये आयत पढ़ते रहते हैं, नमाज पढ़ेंगे जो भी पढ़ेगा, मैं अलग नहीं हो रहा हूँ, सिर्फ ये बात बताना चाहता हूँ अपनी बात मौजू से कि एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये कह करके पढ़ करके मैं अपने मौजू से अलग नहीं होना चाहता, सिर्फ बताना चाहता हूँ कि इस पर आदमी जो है कितना समझता है, कितना गौर करता है। हम दुआ करें कि माबूद तो हमें सिरात मुस्तकीम पर साबित कदम रख। मैं दो तीन बातें ज़रा सा, मैं अपने को तो कह नहीं सकता हूँ बड़ा आलिम हूँ, लेकिन ज़रा से इल्मी है, मगर मैं सादा लफ्ज़ों में बयान करना चाहूँगा। जितने भी कुरान में रास्ते के माने में अल्फाज आए हैं, जहाँ तक मैंने देखा है, अगरचे मजहबी इस्तिलाह जितनी भी हैं सभी रास्ते के माने में है, मजहब के माने भी रास्ते के होते हैं, खुद इबादत के माने भी रास्ते के होते हैं, खुद दीन के माने भी रास्ते के होते हैं, हज कहा जाए तो ये भी कस्द और इरादे के माने में होता है जो रास्ते ही से मुतल्लिक। यानी यूं कहना चाहूँ कि अगर मजहब के इस्तिलाहों को देखेंगे सब रास्ते के माने में है, रास्ता यानी जो उस पर हो ठहरने का नाम नहीं होता है, चलने का नाम होता है, चलने का नाम होता है, चलने ही से जिंदगी होती है, अगर ठहराव पैदा हो जाए तो मौत होती है, मजहब चलने का नाम है। इसीलिए मैं एक बात कहूं कि हम दुआ जो करते हैं कुरान में, मेरी नज़र में सामने नहीं आया है वादे तौर पर, हम जो दुआ करते हैं रास्ते की दुआ करते हैं, मंजिल की नहीं, जरा सा गौर कर, रास्ते की दुआ करते हैं मंजिल के नहीं, परवरदिगारा तो सीधा रास्ता दिखा या रास्ते पर साबित कदम रख, इसलिए कि अगर सीधा रास्ता मिल गया तो मंजिल तो मिल ही जाएगी। रास्ते बहुत हैं, उस रास्ते में सही रास्ता मिल गया ना, यकीन हो गया कि रास्ता सही है तो मंजिल तो मिलना ही है। लिहाजा एक दिन में 5 मरतबा यह कहना सीधे रास्ते पर साबित कदम रख, यानी रास्ते का यकीन पैदा होना चाहिए। मगर अगर कुरान पढ़ें तो इसमें जो है 3 लफ्ज़े हैं, सिरात रास्ता है, तरीक रास्ता है, सबील रास्ता है, मगर इनमें ये तीनों लफ्ज़ें कुरान ने इस्तेमाल की हैं, सबील भी इस्तेमाल किया है, तरीक भी इस्तेमाल किया है, सिरात भी इस्तेमाल किया है। सबील की जमा आती है सुबुल, रास्ता और रास्ते, तरीक की भी जमा आती है रास्ता और रास्ते, तुरुक तरीक और तरीक एक रास्ता, तुरुक बहुत सारे रास्ते, सबील एक रास्ता, सुबुल बहुत सारे रास्ते, मगर सिरात एक ऐसा लफ्ज है जिसकी जमा नहीं आती। अरबी लुगत में सिरात एक ऐसा लफ्ज है जिसकी जमा, और अल्लाह ने अपने तक पहुंचने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया, अपने तक पहुंचने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया है वो सिरात, यानी ये हमें फिक्र करने की दावत देता है कि अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता एक ही है, अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता एक है। अगर ये आप निकलेंगे कहीं जो है समझाने के लिए, बहुत सारे मिल जाएंगे, सारे ही लोग जो अल्लाह की तरफ जा रहे हैं वो उस रास्ते से जा रहे हैं, वो उस रास्ते से जा रहे हैं, वो उस रास्ते से जा रहे हैं, वो भी अल्लाह ही तक बुलाते हैं, वो भी अल्लाह ही तक बुलाते हैं, वो भी अल्लाह ही तक बुलाते हैं, सब अपने अपने रास्ते तक वहीं जा रहे हैं, इस नाम से जा रहे हैं, इस नाम से जा रहे हैं, इस मजहब से जा रहे हैं, मगर सबकी मंजिल वही है। लिहाजा आपको क्या इसमें कहना, क्या वो भी जा रहे हैं उस रास्ते से जा रहे हैं, वो भी जा, मगर अल्लाह ने एक ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया जिससे यकीन पैदा हो कि रास्ते अगर बहुत हो जाते हैं तो अल्लाह कहता है मुझ तक पहुंचने का रास्ता
एक है। अगर ये बात समझ में आ जाए ना, तब ये बात समझ में आएगी कि नबी ये कहें जितनी अजियत मुझे उठानी पड़ी रास्ता दिखाने के लिए हिदायत के ज़िम्न में, उतनी नबी, किसी नबी ने उतनी तकलीफ़ और अजियत नहीं उठाई है। अगर आप गौर करें तो ऐसे ऐसे नबी मिलेंगे जिनका सर काट लिया गया, जिन्हें पत्थरों में मार मार के गोया कि वो उसमें दब गए हैं इतने, मगर नबी कहते हैं मुझे जितनी अजियत इस रास्ते में उठानी पड़ी किसी नबी को नहीं उठानी पड़ी। और अल्लाह उस नबी के बारे में जिसे रहमतुल आलमीन बनाया है, लबो लहजा देखें, या अय्युहर रसूल बल्लिग, रसूल इसे पहुंचा दीजिए, इसलिए कि अगर इसे ना पहुंचाया तो कुछ भी नहीं पहुंचाया। आप सुनते रहते हैं ना, मैंने जो बात कही खाली उस पर गौर कीजिएगा अजीजो, वो नबी जिसने इतनी मेहनत की और कहे कि 1,24,000 अंबिया ने अजियत नहीं उठाई जितनी अजियत मैंने उठाई है, अल्लाह कह रहा है कि अगर ये एक नहीं पहुंचाया तो कुछ भी नहीं पहुंचाया। यानी अल्लाह बताना चाहता है कि जो रास्ता यहां तक बता के आया है अगर अगला बता के ना जाए, आगे का तसलसल बता के ना जाए, तो हर आदमी, तो भाई इतनी मेहनत करने के बाद नतीजा क्या निकला कि यहां तक आने के बाद हम परेशान हो गए कि बार आगे क्या हो और आगे क्या हो और आगे क्या हो। तो अल्लाह तो कहेगा ना, जब यहां तक रास्ता बताते आए तो अगला बताओ, और अगर नहीं बताया तो कुछ नहीं किया। जहां आके सब परेशान हो जाएं कि अब आगे रास्ता कौन है, तो यकीनन कुछ नहीं किया। जब इतनी मेहनत कर ली कि 1,24,000 अंबिया की मेहनत एक तरफ और आपकी अकेली मेहनत एक तरफ, तो ये भी तो आगे बताया, अगर इसे न बताया तो कुछ न बताया। इससे गदीर की अहमियत को बताएं, इसीलिए मेरे मौला कसम खा के कहते हैं अना वल्लाह सिरातुल्लाहिल मुस्तकीम, मैं ही अल्लाह का सीधा रहा सलाबरे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मजमा जरा सा बड़ा है, उधर वाले बोलते हैं तो इधर आवाज नहीं आती, इधर वाले बोलते हैं तो उधर आवाज नहीं जाती है। अजीजो तो ये है इसके किसरात, उसकी कोई जमा नहीं आती है, एक ही है, एक है रास्ता अल्लाह तक पहुंचने का। इसलिए जब हम ज्यारत नाहिया भी पढ़ेंगे तो ज्यारत नाहिया में सलाम जब किया जाता है तो इन्हीं को कहा जाता है अस्सलामु अलैकुम या सिरात अल्लाहिल मुस्तकीम। चूँकि जमा ही नहीं आती है, चूँकि जमा ही नहीं आती तो लफ्ज़ वाहिद होगा, मगर सभी को सिरात कहा जा रहा है, यानी एक तसलसल का नाम है रास्ते के, इस रास्ते के तसलसल का नाम है। अगर ये मिल गए, बस यही जानना है कि अगर ये मिल गए तो रास्ता तो मिल ही गया, मगर देखना यह कि रास्ते पे हम खड़े हैं या आगे बढ़ रहे हैं। रास्ता पाके खड़ा हो जाना ये कमाल नहीं है, रास्ता पाके चलना। नहीं, मेरी बात अगर ना समझ में आजीज हो, मैं ये कहना चाहूंगा, गौर कीजिए, आदमी हरकत ही में होता है, आदमी चलता हुआ होता। मैं ये कहूं कि आप मजलिस में आए हैं कहां के लिए, कहां कहां से आए हैं कहां के लिए, तो हर आदमी कहेगा घर के लिए आया है, घर ही के लिए, घर से आया है घर के लिए, घर से आया है घर के लिए। जितनी देर उसे रहना उसे मालूम है, अगर घर में किसी को छोड़ के आया है तो उन्हें भी पता है कि कब तक आ जाएंगे, कब तक आ जाएंगे, मगर आया है यही मकसद नहीं है, बल्कि जहां के लिए जाना है वहां के लिए, यहां से मकसद को हासिल करना है, मकसद को हासिल करना है। अगर आप गौर करें, हर आदमी
जहां से आया है वही के लिए आया है, जहां भी गया हो, हम इस मुल्क से किसी दूसरे मुल्क में चले जाएं यही के लिए, घर से निकले बाजार में मगर बाजार के लिए नहीं घर के लिए, घर से निकले हैं दोस्तों के यहां लिए तो दोस्तों ही के लिए नहीं घर के लिए, यानी आदमी जहां से आया वही के लिए। अगर ये बात समझ में आ जाए ना तो बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगी, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी मतलब ही हम जहां से आए हैं वहां के लिए। अगरचे हमारे यहाँ जो है ये पढ़ ही जाता है उस वक्त के लिए जब कोई गम हो, नहीं याद करने के लिए है, शायद उसी वक्त जो जहाँ से आया तो वहाँ चला गया तो याद करते हैं इसलिए कि हम भी आए वहीं जाने के लिए, मगर सोचे तो कि हम कहाँ तक पहुँचे हैं, कहाँ तक जाना है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, सरकारे मौलाए कायनात जो नजर बलागा में इरशाद फरमाते हैं, फफिर्रू मिन अल्लाह इलल्लाह, अरे अल्लाह की तरफ से अल्लाह की तरफ भागो, अल्लाह की तरफ से अल्लाह की तरफ भागो, यानी आए हो उसी तरफ से, भागना हो उसी की तरफ, लेकिन जैसे आप यहां आए हैं, यहां आए हैं वैसे उस तरफ भागना हो तो बीच में वसीलों को तलाश करना है, उन्हीं वसीलों का नाम है अहले बैत। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। गुम नहीं होना चाहिए है, आप आए हैं कहाँ कहाँ से आए हैं, यकीनन जो जिस नियत से आया है खुदा की कसम जितना वो अपने बारे में जानता उससे बेहतर जिनके लिए आया है वो जानते हैं। हमारे दिल में जितनी मोहब्बत है और जिस तरीके से आए ये याद रखिएगा, यकीन कीजिएगा, खुदा की कसम मैं कसम खा के कहता हूँ, जितना आप अपने बारे में समझ सकते हैं कि मैं किस नियत से आया हूँ उससे बेहतर वो जानते हैं जिनके लिए आए हैं। और ये यकीन करिए कि वो कहीं और नहीं हैं, यही हैं, ये भी यकीन कीजिए कि वो कहीं और नहीं हैं, यही हैं। वो हमारे जहन में उभरने वालों उभरने वाले ख्यालात को भी पढ़ लेते हैं, हम कहीं भी हों कुछ भी कर रहे होते हैं तो उसे जान लिया करते हैं, देख लिया करते हैं। मैंने पहली मतलब जिक्र किया था कि खुदा कसम ये एक मौजू है कि आया वो हाजिर और नाजिर होते हैं या नहीं होते हैं, मौजूद होते हैं या नहीं होते हैं, देख लेते हैं या नहीं लेते हैं, जान लेते हैं या नहीं जान लेते हैं। एक सिर्फ जो है वाकया पढ़ते मशहूर वाकया है, अगर तीन चार वाकत मेरे निगाह में हैं, सातवें इमाम हजरत इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम, आप ही को हुक्म से अली इब्ने यक्तीन जो है हारून रशीद के दरबार में जो है वजीर आजम है, और उन्हीं के दौर में आपके एक चाहने वाले जिनका नाम है सफवान जम्माल, वो मजदूर आदमी हैं, ये वजीर आजम हैं, वो मजदूर ये वजीर आजम, लेकिन गुजर हो गया एक मर्तबा तो ख्याल पैदा हुआ कि मोमिन का मोमिन के ऊपर हक होता है, लिहाजा मैं इमाम के चाहने वाले से मिल लूँ। वो बड़े आदमी हैं, दौलतमंद आदमी है, इमाम से मिलते रहते हैं, शायद कोई बात मिल जाएगी, कोई रुख मिल जाएगा ज़िंदगी का, मिलते रहते हैं, लिहाजा इस ख्याल से आ गया उनके दरवाजे पर, ज़ाहिर वो वज़ीर आज़म है, वहाँ दरबान खड़ा हुआ है, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? अरे मैं मिलने आया। किस से मिलने के लिए आए हैं? अली इब्ने यक़ीन से। वक्त लिया है? नहीं वक्त तो नहीं लिया, वक्त तो नहीं लिया, मैं मिलने के लिए आया हूँ। लेकिन उनकी बातों में खलूस देख करके एक मरतबा अच्छा मैं पूछ के आता हूँ वो मिल सकते हैं कि नहीं मिल सकते हैं, जाके गए अंदर पूछ करके आए, और पूछ के जाए तो ये जवाब दे दिया कि उन्होंने फरमाया कि आज मेरे पास वक्त नहीं है, मेरे पास वक्त नहीं है मिलने का। दिल टूट गया, एक मोमिन मोमिन के ऊपर अपना हक रखता था मिलने के लिए, कोई ओहदा मांगने के लिए नहीं आया था, कोई फ़कीर नहीं था दौलत मांगने के लिए नहीं आया था, बल्कि जिसका मौला जो मेरा मौला है उन्हीं के वही इनका भी मौला है, लिहाजा इस लिहाज से, मगर ये दौलतमंद हैं मिलते रहते हैं, इस लिहाज से दिल टूट गया। और कहाँ? मदीने में सातवें इमाम, आप जान गए, आपको पता है। दूसरे तीसरे दिन अली इब्ने यक़ीन जाते हैं मिलने के लिए, और जब दरवाजे पर पहुँचे हस्ब आदत सलाम किया, जवाब नहीं मिला, आवाज़ को बुलंद किया, जवाब नहीं आया। सलाम का जवाब वाजिब होता है, वाजिब होता है, मगर कभी तरबियत देनी होती है, मुरब्बी बन तरबियत देनी होती है ना, तो ज़रा सा सुकूत भी वो तरबियत के लिए होता है। जवाब नहीं मिला, आवाज़ तीसरी, मौला आपका
खादिम, आपका नौकर, आपका गुलाम, आपका बंदा आपके दरवाजे पे सलाम कर रहा है और जवाब नहीं मिला। आवाज़ क्या आती है, अगर तुम्हारे दरवाजे पर सफवान के लिए जगह नहीं है तो मेरे दरवाजे पर तुम्हारे लिए भी नहीं है। बात गौर करें, नहीं है मेरे पास भी, यहाँ भी तुम्हारे लिए जगह नहीं है। मौला सफवान याद तो आ गया, याद आ गया। मैं सिर्फ बताना चाहता हूँ, सफवान कसम है परवरदिगार आलम की, सफवान शिकायत करने नहीं गए थे इमाम से, शिकायत नहीं किया था, इमाम ने जान लिया था। इमाम बताना चाहते हैं कि हमारे चाहने वाले कहीं हो, हम उनके आमाल को जान लिया करते हैं, देख लिया करते हैं, देख लिया करते हैं। आठवें इमाम ने इरशाद फरमाया कि हफ्ते में एक दिन आपने फरमाया शबे जुमा, हमारे आमाल वक्त के इमाम की खिदमत में भी पेश होते हैं, देखना और अलग से पेश होना, अलग से पेश होना। एक काश के इंसान इस पर एतबार और ईमान रखे तो शायद यही ईमान एक मरतबा उसे अपने पहचानवाए कि कहीं मेरा नामे आमाल पेश हो रहा होगा, कहीं इमाम कहीं उसमें स्याह धब्बे ना देखें, स्याह धब्बे ना देखें। इस्तिग़फ़ार करें, मेरे मारा, मेरे मौला, मेरे आका, मैं खताकार हूँ, गुनहगार हूँ, मगर मैं किसको वसीला बनाऊँ, आपके अलावा कौन वसीला है, आपका जर अलावा कौन वसीला है। रहमते परवरदिगार के मजहर तो इस कायनात में आप ही हैं, आप ही हैं, आप ही वसीला बन सकते हैं। अपने वक्त को इमाम को भी याद करेगा, अपने उन स्याह धब्बों को मिटाने का जरिया भी बनेगा। मैंने अभी उस वाक़े को पूरा नहीं किया मगर एक बात कह रहा हूँ अजीज़ों, तवज्जो चाहूँगा। मैं समझता हूँ कि मजलिस में इतना सुकूत जो है अच्छा नहीं लगता, मगर फिर भी बात पहुँचाने के लिए सुकूत अच्छा होता है। सुन लीजिएगा जाने ग्रामी, गौर कीजिएगा। मैं पहली मरतबा आज से तकरीबन 20 साल करीब करीब हो रहा है, मैं पहली मरतबा जब लंदन गया था पढ़ने के लिए मजलिस, तो मजलिस एक जगह पढ़ करके मैं दूसरी जगह जा रहा था मजलिस पढ़ने के लिए, थोड़ी सी ताखिर हो गई थी। जो साहब मुझे लेकर के जा रहे थे एक चौराहे पर पहुँचे तो रेड लाइट थी, वो खड़े हो गए। मैं नया नया हिंदुस्तान से गया था, मैंने देखा कि सड़क सन्नाटी है, किसी तरफ जो है कोई आदमी आ जा नहीं रहे हैं, कोई सवारी भी नहीं है, कोई पुलिस वाला भी, ट्रैफिक पुलिस वाला भी नहीं है। मैं अपनी आदत के मुताबिक बोल पड़ा कि भाई साहब चल लेते, कोई देखने वाला भी तो नहीं है, आप खड़े हो गए एक डेढ़ मिनट के, इसमें हम ज़रा सा जल्दी पहुंच जाएंगे, ताखिर हो रही है। तो मुस्कुराए, मैं हिंदुस्तान से गया था, वो वहाँ के रहने वाले मुस्कुराए, चूँकि वो जान कर मौलाना नहीं ऐसा नहीं है, तो पुलिस वाला तो नहीं है और ट्रैफिक भी नहीं, मगर वो देखिए वो कैमरा लगा हुआ, ये कैमरा लगा हुआ है, वो हमारी इन हरकत को देखेगा, उसमें हम आ जाएंगे, और जब हम आ जाएंगे इस गलती को जो है कल एक हफ्ते के अंदर हमारे पास जो है आ जाएगा कि आपने ये गलती की है और आपका इतना जुर्माना देना है, पूरा बता दे। ओह मैं अगर इंसान अपनी बनाई हुई आँख पर एतबार कर ले, खाली अपनी बनाई हुई आँख पर एतबार करे, इसी इंसान ने ये आँखें बनाई हैं जो हमारे किरदार को, हमारे आमाल को महफूज करती चली जा रही हैं, अपनी बनाई हुई आँख पर एतबार कर ले तो कितनी जल्दी खता करने से बचता है, खता करने से बचता है ना। नहीं भैया हम इस आँख में आ गए, अब गलती नहीं करना चाहिए, ये महफूज कर लेगा। अल्लाह कह रहा है कि मुझे ना नींद आती है ना ऊँघ आती है, और जिस इमाम के नाम पर हम सर झुकाते वो कहता मेरे मानने वालों अगर तुम मुझे नहीं देख रहे हो तो कभी ये ना सोचना कि मैं तुम्हें नहीं देख रहा, मैं तुम्हें नहीं देख रहा। अब अपने अपने ईमान को, अब कुरान की आयत को पढ़ें, ए मोमिनो ईमान लाओ, मोमिनो ईमान लाओ, यानी ईमान तो है तुम उसे मानते हो मगर बढ़ाओ। अगर तुम अपनी बनाई हुई आंख पर इतना एतबार कर सकते हो तो अगर इतना भी एतबार, जितना कैमरे पर ईमान होता है उतना भी ईमान आ जाए, उतना भी ईमान आ जाए तो आदमी गलती करने से बचने लगता है, गता खता नहीं करता है कि नहीं भाई ये इज्जत का मसला है। फिर कहने लगे वो कि मौलाना अगर खाली खाली जुर्माना होता कि रेड लाइट में आप गुजर गए हैं, उस जमाने ने कहा कि 30 पाउंड होता था उस जमाने में, ऐसे 20 साल पहले, कि 30 पाउंड जो है जुर्माना लगे दे देते, अल्लाह का दिया हुआ है दे देते और चले हम टाइम से पहुँच जाते, मगर मसला जुर्माने का नहीं है, मसला ये भी कि मेरे लाइसेंस, जो मेरा लाइसेंस उसमें पॉइंट होते हैं, पॉइंट होते हैं 10 पॉइंट होते हैं, उसमें से पॉइंट काट लेते हैं, इस रेड लाइट पर गुजरने से 3 पॉइंट काट लिए जाते हैं। अगर हम मसलन
तीन मर्तबा ऐसा किया, तीन पॉइंट काट लेने का मतलब क्या होता है, स्याह धब्बा लगा देते हैं, भाई इसने ये जुर्म किया। अगर से अलग से जुर्माना भी दिया है मगर वो नामे आमाल भी स्याह हो रहा, नामे आमाल भी स्याह हो रहा है। वो डरता है कि अगर तीसरी मर्तबा ऐसा हो गया तो ये मेरा लाइसेंस जब्त कर लिया जाएगा और फिर मैं गाड़ी नहीं चला सकता, मैं गाड़ी नहीं चला सकता हूं। तीन मर्तबा अगर यही खता हो गई तो गाड़ी नहीं चला सकते हैं, जब्त कर लिया जाएगा। यानी आदमी जुर्माना देने के लिए तो तैयार है मगर नामे आमाल स्याह करने के लिए तैयार नहीं होता है। अजीजों गौर तो करें, सोचे तो कि अगर हमसे कोई खता हो रही है, अल्लाह कह रहा मैं देख रहा हूं, उसका वली कह रहा मैं देख रहा हूं, मैं देख रहा हूं, मगर उसके बावजूद भी आदमी को ख्याल ना आए कि मेरा नामे आमाल स्याह हो रहा है। आठवें इमाम फरमाए कि पेश किया जा रहा है, और जब उसमें कहते हैं कि वक्त का इमाम देखता है कि इसमें ये गलतियां हैं, तो उसमें एक जुमला है जो उम्मीद दिलाता है, वो उम्मीद दिलाता है कि इमाम की आंखों में आंसू भी आते हैं और हम मुतवज्जे ना भी हों तो वह हमारे लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं। अल्लाह अकबर, कसम है परदेगा, वो कितना करीम है, कसम है परदेगा, अल्लाह बड़ा करीम है, मगर अल्लाह का करम पहचाना ना जाता अगर इनके करम को ना पहचाने, इनके करम को न पहचाने। यानी ये इस्तिग़फ़ार होता है, कभी क्या हमारे दिलों में वो मोहब्बत नहीं पैदा होगी कि मौला हमने तो आपको याद नहीं किया मगर आपने हमें याद किया, मौला आपने हमें याद किया है, हम भूले हुए हैं मगर वो याद करते हैं, मगर मैं यहाँ एक बात पढ़ूंगा, मैंने अभी उस वाक़े को पूरा नहीं किया, एक बात पढ़ूंगा अजीज़ों, एक रवायत मैंने पढ़ी थी, याद कीजिएगा। ये भी छठे इमाम ने शायद फरमाया कि अल्लाह, देखिए अल्लाह ने जितनी चीज़ों से नवाजा उसमें सबसे कीमती चीज़ क्या है, इज्जत। इंसान की इज्जत से कीमती चीज़ कोई नहीं, अगर किसी को एहसास इज्जत हो तो, इससे कीमती कोई चीज नहीं है इज्जत, और अल्लाह ने इज्जत पर किसी को इख्तियार नहीं दिया है। यह भी एक मौजू है, तवज्जो चाहूंगा, मौजू है, अल्लाह ने किसी पर इज्जत का इख्तियार नहीं दिया है कि वो कोई ऐसा काम करे जिससे वो बेइज्जत हो। और अगर कभी आप किसी को देखेंगे कोई ऐसा काम कर रहा है जिससे बेइज्जती हो रही, उसी की हो रही हो, और वो कहे कि आपसे क्या मतलब, आपसे क्या मतलब, बेइज्जती होगी मेरी होगी आपसे क्या मतलब, तब भी आपको बोलने का हक है। अगर अल्लाह ने आपको कुदरत दी है कि आप उसे रोक सकते हैं तो आप कह सकते हैं नहीं हमसे मतलब है, जब तक तुम अपने को मुसलमान या शिया कह रहे हो तब तक हमसे मतलब है, इसलिए कि मसला तुम्हारी जात की इज्जत का नहीं है, मेरे मजहब की इज्जत का है। क्या अगर इस मजहब में आने वाला बेइज्जत हो रहा है तो ऐसे ही अफराद के आमाल से लोग मजहब को भी पहचानते हैं, मजहब को भी पहचानने की कोशिश करते हैं उन्हीं के किरदार से, लिहाजा है कि नहीं उसका तुम काम नहीं कर सकते। छठे इमाम फरमाते हैं कि उसके बावजूद भी अल्लाह हर एक की इज्जत पर 40 पर्दे, 40 हिजाब रखे हुए। एक गुनाह करता है और तौबा नहीं करता तो एक हिजाब हट जाता है, और फिर दूसरा गुनाह करे या तकरार करे और तौबा नहीं कर रहा फिर दूसरा हट जाता है। हत्ता कि 40 जब मुकम्मल हो जाते हैं तो एक और मोहलत देता है अल्लाह कि फरिश्ते से कहता अपने परों से तुम इसे छुपा लो, मैं नहीं चाहता कि मेरा बंदा बेइज्जत हो जाए, मैं सिर्फ इतने एहसास दिलाने के लिए कह रहा हूं कि अगर कभी कोई इंसान कौम में मिल्लत में बेइज्जत हो जाए या एहसास करे मेरी इज्जत जा रही है तो फिर सोचे कि उस माबूद ने मुझे कितना मौका दिया था। इतने मौके के बाद भी इंसान जो है, इंसान अपनी इज्जत को नहीं बचा सकता है। यहां पर जनाबे हजरत अली इब्ने यक्तीन परेशान हो जाते हैं, मौला मुझसे गलती तो हो गई है, गलती तो हुई मगर वो बड़ी दूर रहते हैं, मैं जाऊंगा तो कई वक्त टाइम लग जाएगा मेरे मौला, वक्त लग जाएगा। इतनी दिनों तक ये सोचना कि मेरा मौला नाराज़ है, मेरा आका नाराज़ है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगा। मेरी बात सुनिएगा अजीज़ों, सुन लीजिएगा, तवज्जो चाहूँगा। इमाम ने यह नहीं कहा कि अच्छा ठीक है तुम बहुत शर्मिंदा हो, मैं तुम्हें माफ़ किए दे रहा हूँ, मैं सफवान को समझा लूँगा। कसम है परवरदिगार आलम की अगर मौला अपनी तरफ से माफ़ कर देते सफवान का भी दिल बड़ा हो जाता कि कम से कम मेरे मौला ने मुझे इतना तो समझा कि मेरी तरफ से माफ़ कर दिया। मगर जनाबे
इमाम मुसे कादिम ने माफ़ नहीं किया, इसलिए कि अगर माफ़ कर देते उनकी तरफ से तो हम हर ख़ता करने वाले कहते कि तुम माफ़ करो या ना करो, हम अपने मौला से माफ़ करवा लेंगे। इमाम ने कहा नहीं, जब तक वो नहीं माफ़ करेगा हम माफ़ नहीं कर सकते हैं, वो माफ़ करना चाहे। हाँ, तुम्हें ये ख्याल है कि कैसे पहुँचें, टाइम लगेगा, उसका इंतज़ाम करना मेरा काम है, सवारी मेरे तरफ से होगी, लम्हों में सवारी पहुँच जाएगी, तुम वहाँ चले जाना, सवारी का इंतज़ाम किया, लम्हों में पहुँच गए, रात हो चुकी थी, मजदूर मेहनत करके सो चुका था, दक्कुल बाप किया, आवाज़ सुनी, दरवाजे पर आए, वजीर आजम का चेहरा देखा, घबरा गए, मैं कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहा हूं, मुझ गरीब के दरवाजे पर वजीर आजम आया है। कहा नहीं, वजीर आजम नहीं, खताकार आया है, गलत जिसने गलती की है वो आया है, गलती अगर मेरे हक में आपकी तरफ से कोई गलती हुई है मैं माफ़ किए दे रहा हूँ, कसम है परदगार आलम की माफ़ हो गई। मगर अली इब्ने एक दिन कहते नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, मैं अपने रुखसारे को ज़मीन पर रखूँगा, तुम अपने पाँव को मेरे दूसरे रुखसारे पर रखना और रख करके कहना कि मैंने माफ़ किया। मैं सोचने लगा अली इब्ने एक दिन, इमाम के मकतब के आप पढ़े हुए हैं, जब माफ़ कर दिया तो आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं? बताएंगे कि नहीं, मैं क्यों कर रहा हूं, इसलिए कर रहा हूं कि जब वो गरीब मेरे दरवाजे पे आया था, मेरा सरे गुरूर बुलंद था, मैं उसी गरीब के पांव से कुचलवा देना चाहता हूं, कुचलवा देना चाहता हूं ताकि फिर गुरूर ना पैदा हो। इमाम के चाहने वालों के यहां गुरूर नहीं होता, गुरूर नहीं होता, उसको ख्याल होना चाहिए कि जो इसका मौला है वही मेरा भी मौला है, सब उसकी बारगाह में बराबर बराबर के हैं। अजीजों, इसलिए मैं कहता हूँ उन्हें पहचानिए और आज उनकी बातों से उन्हें पहचानिए, उनकी बातों से उन्हें पहचानिए। परेशानियों का शिकवा करना, फरियाद करना, दर दर पे जाना, न मालूम करना कि मेरे मौला ने क्या कहा है, फिर एक मरतबा कहना ये तौफीकात में से है कि आप यहाँ आए हैं, आपको ये जिक्र भी मिल रहा है सुनने के लिए, यकीनन जो उन्हीं से मंसूब इमारतों को आप देख रहे हैं, ज्यारत कर रहे हैं, मोहब्बत में इजाफा होता है, मातम हो रहे हैं, जुलूस निकल रहा है, आलम है, सब सारी ज्यारतें कर रहे हैं, कसम है परदगार आलम की तौफीकात में से है। हो सकता है कि ये वक्त हम कहीं और गुजारते तो कोई न कोई खता को, न कोई गलती को, न कोई गुनाह करता, मगर हम यहाँ आए हैं, एक तो हमारा दिल पाक होता चला जा रहा है, जिक्र हम सुनते चले जा रहे हैं, हुसैन अब्बास का नाम आ रहा है, हमारे जहनों की भी सफाई होती चली जा रही है। और अगर मैं कहना चाहूंगा उस हदीस को जो मैंने पढ़ा था पढ़ करके कि मन अरादल्लाह बिल खैर कज़फ़ फी क़ल्बिही हुब्बल हुसैन, अल्लाह अगर किसी के साथ भलाई का इरादा करता है उसके दिल में मोहब्बत हुसैन उतार देता है, मोहब्बत हुसैन उतार दिया करता है। मोहब्बत हुसैन अलामत है अल्लाह की तरफ से खैर की, अलामत है अल्लाह की तरफ से खैर की, भलाई की। अगर आप यहां आए हैं तो ये क्या मोहब्बत की अलामत नहीं है? मातम कर रहा है, मोहब्बत की अलामत नहीं है? यहां मैं कहना चाहूंगा सामने इतनी बड़ी इमारत बन रही है मौला हुसैन के नाम पर, अगर आप यहां देख रहे हैं करबला सामने आ जाती है कि बिल्कुल करबला की शबी है, हम वहां नहीं जा सकते हैं, कम से कम यहां तस्कीन हो रही है। अगर यहां ज्यारत कर रहा है जितनों ने इसमें मदद की है, खुदा की कसम एक ज्यारत करने वाले का अगर दिल खुश होता है और उधर जनाब फातिमा का दिल खुश हो रहा है, इमाम हुसैन का दिल खुश हो रहा है, वक्त के इमाम का दिल खुश हो रहा है, तो खुदा की कसम जितनों ने पैसों से नवाजा है यकीन जानिए उन्हें सवाब होता रहेगा, जितने इसमें मदद की है उन्हें भी सवाब, यानी हम उनकी मोहब्बत का भी गया एक सदा है, आवाज है कि हम आ गए अल्लाह की तरफ से खैर की अलामत है। और अगर तौफीक हो जाए कि हम कुछ मदद कर रहे हैं, मदद नहीं कर रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं, हमारे दिल में मोहब्बत हुसैन पाई जा रही है, मोहब्बत हुसैन पाई जा रही है हुसैन के नाम पर। मैंने अभी मस्जिद में ये बात कही थी, तवज्जो तब मस्जिद में बात कही थी आपके लिए, फिर कह रहा हूं एक मरतबा कि है यकीनन अगर अल्लाह ने किसी को दौलत से नवाजा है वो करबला जा सकता है, वो करबला जा सकता है और जाता है, उसका इतना सवाब है, इस कदर सवाब है, इस कदर सवाब है कि मैंने तो वहां 20 हज और उमरे तक पढ़ा था, मगर मैं पढ़ रहा हूं कि अगर किसी के पास इम्कान हो और वो ज्यारत इमाम हुसैन नहीं कर रहा है तो छठे इमाम फरमाते हैं उसने अल्लाह का हक अदा नहीं किया और रसूलुल्लाह का भी हक अदा नहीं किया। करे ज्यारत ना करे उसने अल्लाह, मैं कहूँगा इमाम हुसैन की ज्यारत है, नहीं किया तो इमाम हुसैन का हक नहीं अदा किया, मगर इमाम फरमाते हैं नहीं, अल्लाह का हक अदा नहीं किया,
رسول اللہ کا حق ادا نہیں کیا، اس لیے کہ اللہ کے جو بھی احکام زندہ ہیں خون حسین کا صدقہ ہے، خون حسین کا صدقہ ہے، نبی کی محنت کا محنتیں جو باقی ہیں وہ خون حسین کا صدقہ ہے. اگر زیارت نہ کریں تو یقینی معنوں میں یہ خود معصوم نہ، اور یہ بھی چھٹے امام نے فرمایا ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو انسان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا. جس نے یہ سب کچھ بتا کے ہم تک پہنچا دیا ہے، اگر ہم پہلے اس کے شکر گزار نہ ہوں تو اللہ کے کیا شکر گزار ہوں گے، رسول اللہ کے کیا شکر گزار ہوں گے. لہذا کہا کہ ان کے حق کو بھی نہیں ادا کیا ہے. اور رسول نے فرمایا ہے جو ہماری زیارت کرتا ہے ہمارا حق سمجھ کر کے، ہم اپنے اوپر یہ اس کا قرض سمجھتے ہیں، اس نے ہمارا حق سمجھ کر کے زیارت کی ہے تو ہم بھی یہ قرض اپنے اوپر رکھتے ہیں کہ اگر اس نے ہمارے لیے کیا ہے تو ہم بھی قیامت میں اس کی شفاعت کو اپنے اوپر قرض سمجھتے ہیں. قرض ہے اس کا قرض ہے کہ اس کی شفاعت کریں. عزیزان گرامی، تو اگر انسان، یہاں کر میں نے مسجد میں جو بات کہی تھی کہ کبھی کبھی انسان جس کے پاس دولت نہ ہو تو وہ سوچتا ہے کہ اگر ہمارے پاس بھی ہوتی تو ہم بھی کرتے، ہمارے پاس بھی ہوتے تو ہم بھی کر لیتے. یہ اگر امیر ہیں وہ چلے جاتے ہیں، امیر ہیں وہ چلے جاتے ہیں. عزیز و چھٹے امام فرمایا کہ نہیں، اگر کوئی اللہ کے کم رزق پر راضی ہو جاتا ہے تو اللہ اس کے کم عمل پر بھی راضی ہو جاتا ہے، اس کے کم عمل پر راضی ہو جاتا ہے. اس نے وہاں جا کر کے السلام علیکم یا اب عبداللہ کہا ہے، میرے پاس نہیں ہے، میں نے یہاں سے کہہ دیا السلام علیکم یا اب عبداللہ الحسین، جو وہاں جا کے اسے ثواب ملے گا، اس لیے کہ اللہ نے رزق نے نوازا تھا. یہ غریب جس کے پاس رزق نہیں ہے یہاں آ کے زیارت کر لی ہے، جو ان کے نام پہ بنا وہاں آ کے زیارت کر لی ہے، اپنے گھر کے چھت پہ جا کر کے زیارت کر لیتا ہے تو زیارت نہیں کی ہے، اللہ کے کم رزق پر راضی ہو گیا ہے، معبود اسی کو زیارت قبول کر لیتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. اس لیے میں کہنا چاہوں گا عزیز، یہ بھی کہ یہاں آپ کو پتا ہے کہ اس جگہ کے کتنے جوان ہیں جو آپ حضرات کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، آپ حضرات کی خدمت میں یہاں کے جوان لگے ہوئے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں. یقیناً خدا کی قسم میرا دل کے اندر سی آواز ہے اور یہ عقیدہ ہے، بلکہ لمحے لمحے جو ہیں جناب سیدہ کی دعائیں ان کے لیے ہیں، وقت کے امام کی دعائیں ان کے لیے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس ذکر کے بقا کا ذریعہ بن رہے ہیں. اللہ ایسے جوانوں کی جوانیوں کو محفوظ رکھے، ان کے بہترین صلاح ان کی بارگاہ سے ملے، اور انہیں کبھی یہ نہیں سوچنا. میں جانتا ہوں، یقین کرتا ہوں، جو اتنا وقت دے رہے ہیں وہ سوچ نہیں رہے، ان کو اس کی کوئی جزا نہیں ملنے والی، کوئی ان کو کوئی صلاح اس دنیا میں دینے والا نہیں ہے کہ وہ اپنے پیسے کے لیے اور کچھ صلاح پانے کے لیے کر رہے ہوں. راتوں تک جاگتے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، محنت کر رہے ہیں. آپ کے لیے یہ اتنا سارا انتظام ہے، وہ محنت کھانے پینے کا کر رہے ہیں، کسی سے صلے کی امید نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ واقعاً ایسے قلوب لائق دعا ہیں جو اپنے وقت کے امام پر اعتبار کر کے ان کے نام پر آنے والوں کی خدمت کر رہے ہیں، ان کے نام پہ آنے والوں کی خدمت کر رہے ہیں. میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا، ان کے نام پر معصومین جو کیسے اس کو اپنا حق بنا لیتے ہیں. توجہ چاہوں گا اور کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں. آیت اللہ دست غیب نے اپنی کتاب قلب سلیم میں ایک واقعے کو نقل کیا ہے. قلب سلیم میں واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک زائر سرکار مولا کائنات کی زیارت کو گیا. غور سے سنیے گا، انشاءاللہ آپ عظمت کو، محنت کو اور آنے کی اس عظمت کو سمجھیے گا. لکھتے ہیں زیارت کو گیا. اب ظاہر ہے وہ حکومتوں کی جو باؤنڈریاں ہوتی ہیں، جانے کے بعد جب وہاں سے کسٹم پہ آتا ہے تو وہاں کسٹم آفیسر جو ہے یہ محب اہل بیت نہیں تھا. جب اس کو یقین ہو گیا کہ زیارت کے لیے جا رہا تو اس نے جان بوجھ کے اسے بہت ستایا، بے انتہا ستایا. یہ بھی دل سے اپنے مولا کو مانتا ہے، اس نے اس کے منہ پہ کہا میں جا رہا ہوں اپنے آقا سے تمہاری شکایت کروں گا، میں اپنے مولا سے میں تمہاری شکایت کروں گا. وہ ہنسنے لگا، ٹھیک ہے جاؤ جا کر شکایت کرنا، جب ان کا عقیدہ نہیں ہے، کوئی عقیدہ نہیں ہے، کہا جاؤ شکایت کرو بھائی. اور بھی ستایا اس کو، ستایا. جب یہ ہو گیا، اس کا کسٹم آتا، اس کا دل بہت دکھا ہوا تھا. سب سے پہلے غسل جا کر کے سب سے پہلے زیارت کرنے کے لیے جاتا ہے اور مولا کی ذریعے کو پکڑ کر کے شکایت کی، جتنی اس کی تکلیف ہوئی تو اتنی شکایت کی. شکایت کر کے آ کے جب اپنے یہاں کمرے پہ لیٹتا ہے تو آگا لکھتے خواب دیکھتا ہے کہ میرے مولا جو ہیں اس کے خواب میں آ کے کہتے ہیں کہ تم اسے معاف کر دو، اس کو معاف کر دو.
कहने मेरा दिल इतना दुखा था कि मैंने ख्वाब में इमाम को जवाब दे दिया, मैं माफ़ नहीं करूँगा, मैं माफ़ नहीं कर सकता, इतना दिल दुखा था। आँख खुल गई, फिर जाके अलग से फिर उस दिन जाकर भी शिकायत करता है मौला से, फिर जाकर शिकायत करता है कि नहीं मैं माफ़ नहीं करूँगा मौला, मुझको आप उसे सजा दें, आप उसे सजा दें। फिर दूसरे दिन भी ख्वाब में देखता है इमाम, अगर नहीं तुम उसको माफ़ कर दो। यानी अगर इमाम का चाहने वाला दो मरतबा इमाम आके कह रहे हैं माफ़ कर दो, मगर इसका दिल इतना रंजीदा है कि माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है, फिर जाकर शिकायत करता है। जब तीसरी मरतबा जब आए के लेटे हैं तो इमाम ने आके कहा अच्छा नहीं माफ़ किया, मेरी खातिर से माफ़ कर दो। लफ्ज़ गौर कीजिएगा, तुम उसे मेरी खातिर से, मेरी खातिर से माफ़ कर दो। तड़प के कहा मौला इमाम ने माफ़ कर दिया, अब तक अपनी खातिर से माफ़ नहीं कर रहा था। मौलाना ने जब कहा कि मेरी खातिर से इसे माफ़ कर दो, मेरी खातिर से इसे माफ़ कर दो, तो उसने तड़प के मौला आप कह रहे हैं आपकी खातिर से मैंने माफ़ कर दिया, मैंने माफ़ कर दिया। फिर मैंने पूछा कि मगर आका क्यों आपके खातिर से, तो कहने लगा कि ये एक मरतबा अगरचे हमसे मरबूत नहीं है, मगर एक मरतबा अपनी सवारी पर सवार होकर के जा रहा था इधर से, और मेरे मनारे के कुब्बे को दूर से देखा ना, तो सवारी से उतर गया मेरी इज्जत के लिए, खाली सवारी से उतर गया मेरी इज्जत के लिए। उसने जो है मेरे लिए उसने तवाज़ो की, इनकसारी की, मेरे एहतराम में उतर गया, और जहाँ तक मेरा मनारा दिखाता रहा, दिखाई देता रहा, वो सवार नहीं हुआ, तो उसका मेरे ऊपर हक है। अल्लाह अकबर, उसका मेरे ऊपर हक है। जो अगर खाली उनकी अदमत को समझ, खाली उनकी अदमत को जान के इतनी खिदमत कर देता कि सवारी से उतर गया, तो मौला अपने ऊपर हक समझ लेते हैं, हक समझ लेते हैं। यहाँ के बूढ़े, यहाँ के जवान, यहाँ की ख्वातीन इतनी मेहनत कर रही हैं, इतनी मेहनत कर रही हैं, इतनी मशक्क़त कर रहे हैं, अल्लाह इनके कुलूब को पाक रखे कि सिद्क नीयत से करते जाएँ। यकीन दिलाना चाहता हूं कि इमाम अपने ऊपर हक फर्ज कर लेता है, इसने मेरे लिए किया है ना, इसने मेरे लिए किया है, यकीनन हमसे उनसे कोई उज्रत मिलने वाली नहीं है, हम उन्हें कुछ देने वाले नहीं हैं, ये कौम के बच्चे जवान खिदमत कर रहे हैं, यहाँ की औरतें खिदमत कर रही हैं, यहाँ के बूढ़े बैठे हुए खिदमत कर रहे हैं, हर साल आपकी ज्यारत का अहतमाम करते हैं, उनके नाम पर खुदा की कसम पर्दा गैब में रहने वाला मेरा इमाम अपने ऊपर उनका हक फर्ज किए हुए। मैं तो कहता हूं अगर किसी की खिदमत में आपको सुलू, आपको खुलूस दिखाई देना, तो उसके हाथ को चूम लेना चाहिए, उसके हाथ को चूम लेना चाहिए। इसलिए कि ऐसों के अंदर मैं फिर एक मरतबा कहना चाहूंगा, जी तो याद रखिएगा, हाथ को चूम ले, मैं फिर हवाला दे रहा हूं कि एक जिन पर जिनका हक, जिनके ऊपर हक आ जाता है ना इमाम का, यानी इमाम अपने ऊपर हक फर्ज कर लेते हैं, उनके वजूद में वो कैफियत आ जाती है। यकीन कीजिए ये भी वाकया है, हकीकत है। जनाबे हजरत आयतुल्लाह हुसैन बुरुजर्दी, इनके वाक़े को मैंने देखा है, मैंने वाक़े को किताब में देखा है, और मैं बताना चाहता हूं कि कितना इसी इंसान इमाम के नाम पे आने वाले अगर बैठे हैं मातम कर रहे हैं, कितना इमाम अपने ऊपर हक समझ लेते हैं कि इनका हक है, और क्या दे देते हैं। उस किताब में लिखा है कि आयतुल्लाह हुसैन बुरुजर्दी, उनकी आँख की रोशनी कम होने लगी, दर्द रहने लगा, उन्होंने इलाज करना शुरू किया, इलाज से फ़ायदा नहीं हुआ, तो एक दिन फर्श अदा पे आके बैठे, फर्श अदा पे आके बैठते हैं, और फर्श अदा पे जब आकर के बैठे हैं मातम होने लगा, मातम हुआ, किसी ने उन मातमियों पर कुछ फूल या कुछ वहाँ भी कुछ अलामतें उठाई जाती हैं, निकाली जाती हैं, उस पर डाला, उस फूल की कुछ पंखड़ी जो है गिरी और मातम करने वालों के पांव उस पर पड़े। आयतुल्लाह बुरुजर्दी ने उस फूल की पंखड़ी को उठाया और इमाम हुसैन के करम को अपने निगाह में रख करके, मौला ये तेरे सच्चे हैं, तेरे सच्चे हैं, तेरे नाम को या हुसैन कर रहे हैं, तेरे सच्चे हैं मातम करने वाले, खाली उनके कर्म को निगाह में रखा और ये मातम करने वालों के सदाकत को देखा, उनके नाम पर या हुसैन कर रहे हैं, और हुसैन हुसैन कहने वाले के पाँव के नीचे ये पंखड़ी आ गई, उठा करके अपनी आँख पे लगा लिया। वो कसम खा के कहते हैं कि दर्द चला गया, रोशनी बढ़ गई।
सर चला गया, रोशनी बढ़ गई। यानी अगर इमाम हुसैन सलातो सलाम के नाम से कोई खुसूसियत के साथ, मोहब्बत के साथ मरबूत हो जाता है तो खुद उनकी तरफ से ये सारी चीज़ें मिलने लगती हैं। न जाने, फिर कहूँगा, इतने लोग हैं जो खिदमत कर रहे हैं, चार दिन के लिए न जाने कब से खिदमत कर रहे होंगे, और उसके बाद कब तक हम तो ज्यारत करके चले जाएंगे, आप ज्यारत करके चले जाएंगे, ये खिदमत गुजार कई दिन और लगाएंगे। और लगाने के बाद मैं कहना चाहूंगा, उनको कम ना समझिएगा, खाली जो है यहां बनी हुई शबीहों की ज्यारत करके नहीं, ऐसे लोगों से मिल करके जाएं कि अल्लाह ने और मौला ने आपको तौफीक दी है, मौला ने आपको तौफीक दी है कि आप खिदमत कर रहे हैं, और जो तौफीक दे देते हैं यकीनन वो जजा भी देते हैं, वो सिला भी देते हैं। और मैं ये कह सकता हूँ अजीजों कि जिंदा सिला में से तो ये भी है कि ये एक छोटा सा गांव, ये एक छोटा सा गांव कहाँ नहीं जाना जाता है, मगर किसके सदके में, किसके सदके में, गाने को न जाने न कहीं नहीं जाता है आदमी, और वो साल भर से प्रोग्राम बनाता है कि नहीं मैं इस साल जाऊंगा, मैं इस साल जाऊंगा, अपने काम को छोड़कर इस छोटे से गांव में, इस जगह जो लोग चले आते हैं तीन तीन दिनों तक रहते हैं, ये नाम हर जगह है, मैं कहूंगा मेरे नाम से तुम काम कर रहे हो, मैं तुम्हारे गाँव को भी, वतन को भी, तुम्हारे वतन वालों को भी शोहरत देना, तुम मेरे